हेलो स्टूडेंट्स, आज हम करेंगे साउंड ऑफ वॉवल जू। चलो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट है बस, बी जू एस बस। नेक्स्ट है बन, बी जू एन बन। नेक्स्ट है जग, जे जू जी जग। नेक्स्ट है हट, एच जू टी हट। नेक्स्ट सन, एस यू एन सन। नेक्स्ट है टब, टी यू बी टब। नेक्स्ट है कप, सी यू पी कप। एंड नेक्स्ट है कब, सी यू बी कब। सभी बच्चों ने इसे लर्न करना है। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।